अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास फिर से पोर्श आई है। पोर्श पैनामेरा कैनन, पोर्श कैनन। इसमें इंजन 6 सिलेंडर है, 6 सिलेंडर इन लाइन R32 वाला। तो इसमें गाड़ी में जो इशू था वो मिस फायर का इशू था। गाड़ी हमने चेक करी, डायग्नोस की, तो इसके इंजेक्टर ब्लॉक थे ये दो। तो देखो, ये 2 नंबर वाला और ये 1 नंबर वाला, ये ब्लॉक थे। तो हम गाड़ी चेक करते हैं और ये इसको इंजेक्टरों की लोकेशन है। इसके लिए मैनिफोल्ड खोलना पड़ेगा। ये यहाँ पर नीचे मैनिफोल्ड खोलकर 3 इंजेक्टर ऊपर हैं और 3 नीचे, 2 4 6, 1 2 3। तो इंजेक्टर मंगाते हैं, क्लीन करा कर फिर चेक करते हैं गाड़ी। इसमें स्पार्क प्लग भी, ये देखो पूरी वायरिंग में टेपिंग हुई है, पूरी वायरिंग जो हुई है। ये गाड़ी हमारी हो चुकी है कंप्लीट। गाड़ी में स्कैनर लगाते हैं, चेक करते हैं, कोड इरेज करते हैं सारे। एक बार इसका एसी डायग्नोस करते हैं। गाड़ी स्टार्ट करते हैं। गाड़ी ठीक है, मशीन वगैरह ख़त्म हो गई है। गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। अब एक छोटा सा रोड टेस्ट लेते हैं, चेक करते हैं गाड़ी में कोई और इशू तो नहीं है।